गर्मियों में होने वाला कफ कोल्ड या सर्दी या रनिंग नोज को कैसे मैनेज कर सकते हैं, तो उसके लिए सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट होता है बच्चों को बॉयल वाटर पिलाना। मीन्स आप पानी को बॉयल करिए एंड देन ठंडा करके उस पानी को पिलाइए। ये बहुत ही अच्छा होता है और आयुर्वेद की दृष्टि से ये कफ को या प्रतिशाय को बहुत ही अच्छी तरीके से ठीक करता है। और दूसरा होता है मूंग दाल की खिचड़ी, टमाटो सूप्स। इस तरह की चीजें हमको रेगुलर यूज करना चाहिए जब बच्चे को सर्दी हो। तो इनके कंजम्पशन से हम बच्चों को मेडिसिन से प्रिवेंट कर सकते हैं और 2-3 दिन में जो वायरल अटैक बच्चों को हुआ है उसको हम मैनेज करके प्रॉपरली विद होम रेमेडीज कम मेडिसिन के साथ उनको ट्रीट कर सकते हैं।